हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ शिव सोनी और आज मेरे आए हैं ऑयल पेस्टल और मेरे साथ में स्केच भी आए हैं। ये कैमल कंपनी का है और ये इसकी MRP है 90 रुपीज़ और ये मेरी मदर और फादर लेके आए हैं बाज़ार से। और ये ऑयल पेस्टल मिक्सिंग मैजिक है और इसकी 25 शेड्स है और इसके साथ एक पेंसिल फ्री गई हुई है, शार्पनिंग टूल इनसाइड। इसमें फ्री पेंसिल मिली है और अब हम इसे ओपन करते हैं। इसमें पूरे 25 शेड्स बताए गए हैं और यहाँ पर एक कैमल है, इससे इसकी शेड अच्छी आती है और इसकी ये पेंसिल है और इसमें पूरे 25 शेड्स है। येलो के भी बहुत सारे शेड हैं और पिंक के भी, पर्पल के भी, सारे कलर्स की शेड है। और यहाँ पर ग्रे है और वाइट है, ब्लैक है, सारे कलर्स हैं कैमल के। इसमें पिंक की भी बहुत अच्छी शेड है और हम लोग नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं इसे साइड में रख के। और नेक्स्ट मेरे स्केच भी लाए हैं, तो स्केच को ओपन करते हैं। ओपन कहाँ से होता है? ऊपर से लग रहा है मुझे ओपन होता है। ये ऊपर से ओपन होगा। देखो अर्षित, यहाँ से ऊपर से ओपन होता है ये ऐसे। ये कुछ ऐसे ओपन होता है ऊपर से और ये लंबे वाले हैं और ये अच्छे से चलते हैं। इसमें पूरे 12 कलर्स आते हैं, पिंक, रेड, पर्पल, येलो, ऑरेंज, ब्लैक, ब्राउन, लाइट ग्रीन, स्किन, डार्क ग्रीन, डार्क ब्लू, लाइट ब्लू। थैंक यू फ्रेंड्स, बाय बाय।